सो गुड मॉर्निंग एवरीवन एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो गाइस। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ 40,000 रुपीज का T600 का कंप्लीट पीसी बिल्ड। तो सूरज भाई, हम लोग ने ये कंप्लीट पीसी बिल्ड में क्या क्या कंपोनेंट्स यूज किए? तो आज के वीडियो में हम चेक करेंगे 40,000 के पीसी बिल्ड में हम क्या क्या कंपोनेंट यूज किए, क्या क्या लेवल के एडिटिंग कर सकते हो, क्या क्या डिस्प्ले का रेजोल्यूशन आप प्ले कर सकते हो, कौन सा रेजोल्यूशन प्ले कर सकते हो, वो आपको सब इस वीडियो में बताऊंगा। और क्या चीज के लिए पीसी यूज हो सकता है वो भी हम ये वीडियो में पूरा चेक करेंगे। तो आइए पहले स्टार्ट करते हैं प्रोसेसर से। तो प्रोसेसर की तरफ प्रोसेसर हमने यूज किया इंटेल की तरफ से आने वाला इंटेल i3 12 जनरेशन, जो की आता है आपको 4 कोर और 8 थ्रेड की तरफ से, और इसका मैक्स फ्रीक्वेंसी आपको 4.3 गीगाहर्ट्ज से देखने को मिल जाता है। बट इसमें क्या था, 12 जनरेशन में आपको एफिशिएंसी कोड्स एंड परफॉर्मेंस कोड्स को डिवाइड कर दिया है। तो आप जब जिसका आपका यूटिलाइज जितना ज्यादा होगा आप उसको वैसा ऑप्टिमाइज कर देते हैं। Okay. तो इसको हैंडल करने के लिए मदरबोर्ड यूज किया। मदरबोर्ड गीगाबाइट की तरफ से ना गीगाबाइट H610M, जो कि आता है ड्यूअल रैम के स्लॉट के साथ। तो इसके अंदर भी आप 4 रैम वाला स्लॉट ले सकते हो। इनिशियल लेवल पे आपको इतना यूज नहीं है तो 2 रैम में भी आपका काम हो सकता है। तो इसके अंदर भी आप देख सकते हो कि दो रैम का स्लॉट दिया और प्लस एक NVMe का स्लॉट दिया है, जो कि आप अभी चाहिए तो 256 जो भी आपका यूसेज है, जितना आप यूसेज है आप उसका SSD यूज कर सकते हो। फ्यूचर में चाहिए तो आप उसको रिप्लेस करके आप 1 TB 2 TB डाल सकते हो, इनफ टू हैंडल फॉर द मदरबोर्ड। तो बेसिकली आपको 610 i5 तक की सजेस्ट करूंगा। i5 के ऊपर मत जाओ क्योंकि इसका VRM सेक्शन उतना स्ट्रॉन्ग नहीं है जितना आप B660 में देखते हो। तो ये इनफ टू हैंडल i3 10 और i5 12 को हैंडल करने के लिए। तो इसमें 2 रैम स्लॉट है, काफी ठीक है, डिसेंट मदरबोर्ड है, इनफ टू हैंडल फॉर योर एडिटिंग पर्पस के लिए, बस उतना ही है। मदरबोर्ड इज अ प्लेटफॉर्म, आप क्या कंपोनेंट्स के ऊपर बैठा है वो मैटर करते ज्यादा। तो इसके लिए बहुत लोग सजेस्ट करते हैं कि मदरबोर्ड अच्छा कंपनी का लेना चाहिए। मदरबोर्ड इज अ प्लेटफॉर्म। मदरबोर्ड के आप प्लेटफॉर्म मतलब इसके ऊपर आप क्या कंपोनेंट्स अच्छा बैठा रहे तो उसका आपको आउटपुट भी उतना मिलता है। लोग क्या करते हैं, मदरबोर्ड चिप आउट कर लेते हैं, प्रोसेसर वगैरह ग्राफिक कार्ड हेवी लेते हैं, लेकिन बाद में मालूम पड़ता है कि परफॉर्मेंस नहीं मिलता। तो इसका भी एक मैटर करता है कि इसमें FPS वगैरह भी, FPS का भी है एक्चुअली, हम लोग ने टेस्ट भी किया इसके पीछे, तो ये भी मैटर करता है इसके पीछे। प्रोसेसर और ग्राफिक कार्ड अच्छा होने से ये मैटर नहीं करता, आपका प्लेटफॉर्म भी अच्छा होना चाहिए उसके लिए। ओके, तो अभी आते हैं रैम के ऊपर। रैम में हम लोग ने क्या यूज किया? रैम हमने यूज किया है जिसकी तरफ से, जिसकी का एजिस जो कि आता है 8x2 2666 मेगाहर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी साथ। 2666 आपको अच्छा है, मींस 32 भी ले सकते हो, बट डाइसी थोड़ा सा XMP वगैरह ऑन करना पड़ता है उसके लिए। तो आप वो एक्सट्रीम लेवल तक जाने के लिए XMP वगैरह बस में वोल्टेज वगैरह वैसे सेट करना पड़ता है। तो 2666 मोर देन इनफ टू हैंडल i3 and i5 टू बी वेरी सुन फॉर दिस। तो 8x2 के 2 KT मींस आपको 16 GB राउंड ऑफ तो आपको ऐसा मिल जाता है। 15.9 तक 15.6 आपको यूसेज उतना देखने को मिल जाता है। फिर आपको स्टोरेज की तरफ है, स्टोरेज हमने यूज किया है XPG की तरफ से ना XPG 256 NVMe, जो कि आता है प्री इंस्टॉल हीटसिंक की तरफ से। इसका आपको रीड एंड राइट पे आपको 17 MB/s देखने को मिल जाता है। इसके अंदर ये बहुत वेराइटी आता है, जो कि S11 Pro, जो कि आपको 3500 MB/s वाली स्पीड देखने को मिल जाती है। ठीक है, एंट्री लेवल में हीटसिंक वाले मिल रहे तो ये भी अच्छा प्राइस में मिल जाता है। ओके, तो अभी आते हैं ग्राफिक कार्ड के ऊपर। ग्राफिक कार्ड हम लोग ने कौन सा यूज किया? हमने ग्राफिक कार्ड यूज किया इसके अंदर T600, जो कि आता है क्वाड्रो की तरफ से। तो इसके अंदर भी आप साइमल्टेनियसली आप 4 मॉनिटर कनेक्ट कर सकते हो, जिसको अगर ट्रेडिंग के लिए चाहिए ट्रेडिंग के लिए भी यूज कर सकते हो। एडिटिंग चाहिए तो एडिटिंग में बहुत अच्छा कार्ड है। रिलेटिवली आपको 1650 के टक्कर में आपको ये परफॉर्मेंस दे देता है, स्ट्रीमिंग भी करवा देता है 720 पिक्सल तक। थोड़ा सा ऊपर नीचे आपको हैंडल करना पड़ेगा। तो ये कैसा नहीं कि आप 4 डिस्प्ले साइमल्टेनियसली कनेक्ट करते हो, चारों मॉनिटर आप 4K रेजोल्यूशन में साइमल्टेनियसली चला सकते हो, और 8K वीडियोस के दो मॉनिटर आप साइमल्टेनियसली देख सकते हो। तो ये 4 मॉनिटर आप ट्रेडिंग के लिए भी यूज कर सकते हो, प्लस आपको एडिटिंग करना तो वो भी हो सकता है आपको इसके अंदर। तो मेक श्योर दैट इसके अंदर कार्ड में आपको 2 टाइप के आती है, एक PNY कंपनी आता है और एक क्वाड्रो सीरीज का ऑफिशियल आता है। तो क्वाड्रो सीरीज में आपको 4 पिंस आपको ऑलरेडी साथ में मिलते हैं, प्लस आपको PNY में आपको अलग से लेने पड़ते हैं, तो वो थोड़ा सा बाद में बैकएंड मालूम पड़ता है। तो अभी आते हैं पावर सप्लाई में। पावर सप्लाई में हम लोग ने क्या यूज किया? पावर सप्लाई इस बार हमने यूज किया डीपकूल की तरफ से, DK डीपकूल, जो कि आपको 450 का ब्रॉन्ज सीरीज है, इनफ टू हैंडल फॉर दिस ऑल दिस कंपोनेंट्स। आप फ्यूचर में कंपोनेंट चेंज करना चाहते हो, जैसे कि i3 नहीं चाहिए तो i5 भी डाल सकते हो। पावर सप्लाई आप इनफ टू हैंडल है सब कंपोनेंट्स को चलाने के लिए। ठीक है, पावर सप्लाई 450 इज गुड इनफ टू हैंडल दैट ऑल द प्रोडक्ट्स। 1650 डाल सकते हो, कोई इशू नहीं, इनफ टू हैंडल है सब चीज के लिए। तो अभी आते हैं कैबिनेट के ऊपर। कैबिनेट में हम लोग ने क्या क्या कंपोनेंट्स यूज किया? कैबिनेट हमने यूज किया बजट फ्रेंडली कैबिनेट, जो कि 2 फैन में ARGB कैबिनेट, जो कि आपको 2900 देखने को मिल जाता है। बहुत अच्छा कैबिनेट है। इसके अंदर आप फ्यूचर में चाहिए तो 2 फैन और नीचे लगा सकते हो, 2 फैन अपर और सेफर साइड के लिए। वेंटिलेशन के लिए आप 2 फैन और आगे लगा सकते हो, मींस ओवर एंड ऑल 6 से 7 फैन ऑलमोस्ट लग जाते हैं इसके अंदर। एयर कूलर लगाना तो एयर कूलर भी लगा सकते हो। 150 to 156 mm का एक फैन भी लग सकते हैं, मतलब साइज का। तो डायमेंशन उतना इनफ टू हैंडल इसको। तो मतलब फ्यूचर ऑफ लिक्विड कूलर लगा तो आप आगे के साइड लगा सकते हो, ऊपर के साइड नहीं लगे, ऊपर के साइड आपको फैन लगे। तो ये भी एड्रेसेबल RGB के साथ बहुत अच्छे प्राइस में आपको मिल रहा है। प्लस आपको आगे के साइड 2 एज RGB के ARGB के स्ट्रिप भी देखने को मिल जाते हैं। बहुत अच्छी कैबिनेट है, बहुत अच्छा कैबिनेट है। तो अभी आते हैं T600 पे। T600 को जरा हमें इलेबोरेट करके बताना। बहुत लोग बोलते हैं T600 पे सिर्फ हम लोग एडिटिंग कर सकते हैं, गेमिंग नहीं कर सकते। तो हम लोग कौन से FPS तक हम लोग एक नॉर्मल गेमिंग कर सकते हैं? FPS का तो ऑलमोस्ट श्योर नहीं है, लेकिन कार्ड ग्राफिक कार्ड आया, मतलब ऐसा नहीं कि
हम एडिटिंग ही कर सकते हैं, गेमिंग तो थोड़ा बहुत तो हो ही जाता है। प्लस इसके अंदर एक प्लस पॉइंट ये है कि ये कॉर्डर सीरीज के जो कार्ड रहते हैं वो आपका पहले अपडेट्स आते हैं, कैसा ना कंटेंट क्रिएशन के लिए जो ग्राफिक्स यूटिलाइज होता है वो आपको ऑप्टिमाइज करते हैं। पहले प्रायोरिटी ऑप्शन रहता है कॉर्डर सीरीज को, फिर सेकंड ऑप्शन रहता है जो कि आपका 1650 1660 मतलब कॉर्डर सीरीज का अलग हो गए और 16 सीरीज 20,000 सीरीज 30 वो जो अलग हो गया। मतलब GTX सीरीज अलग हो गया, क्वाड्रो सीरीज अलग। दोनों डिफरेंशिएट किए, पहले जो भी अपडेट्स आएंगे पहले इनको प्रायोरिटी बेस पे देते, फिर जाके वो GTX सीरीज को देते। तो सूरज भाई अभी आते हैं इंडिविजुअल कंपोनेंट के प्राइसिंग के ऊपर। एक एक कंपोनेंट का हमें जरा प्राइसिंग बताना, हम लोग ने पीसी बिल्ड में क्या क्या यूज किया। प्रोसेसर हमने यूज किया, प्रोसेसर i3 12 जनरेशन जो कि F सीरीज का आता है, इसको ग्राफिक कार्ड कंपल्सरी लगता है, तो इसका प्राइस आपको पड़ता है 8,600 रुपीज ऑनली इंक्लूडेड टैक्सेस। तो मदरबोर्ड की तरफ था, तो मदरबोर्ड हमने यूज किया है गीगाबाइट का H610M जो कि आता है DDR4 की तरफ से, तो इसका प्राइस पड़ता है आपको अराउंड 6,800 और इंक्लूडेड टैक्सेस की तरफ। और रैम की तरफ आता है, रैम हमने यूज किया 88 GB का 16 GB, तो ये भी आपको पड़ जाए 4,200 ऑल इंक्लूडेड टैक्सेस। तो मैं जो भी प्राइस दे रहा हूँ वो ऑल इंक्लूडेड टैक्सेस है, मतलब टैक्स मतलब कैसा ना कि ऐसा B2B B2C ये नहीं हुआ, मेरा B2B रहता है, कभी B2C B2B ऐसा मेरा वो सब फंडा नहीं रहता। मेरा सब जो आया GST में मैं आपको GST में दूंगा, मेरे को किधर बेचना वैसा नहीं रहता, मार्केट में वो सब करते हैं। ठीक है, ये आता है आपको 2450 का 256 GB NVMe। फिर आते हैं कार्ड के ऊपर, तो कार्ड इसमें T600 4 GB का कार्ड है, आपको दे दूंगा 13,000 इसके लिए कि मैं पूरा ओवरऑल बिल्ड के साथ दे रहा हूँ। इंडिविजुअल रहेगा तो आपको 13,500 to 14,000 के बीच रहेगा, तो बी श्योर अबाउट दैट कि आप कार्ड आप 13 में दे रहे हो, कॉल पे इतने में दे रहे हो, ऐसा नहीं है। बिल्ड के साथ मैं सस्ता में देता हूँ, इंडिविजुअल में कभी महंगा दूंगा क्योंकि मेरे को वो नहीं मतलब ओवरऑल नहीं पड़ेगा। इसके लिए पावर सप्लाई आता है, पावर PK 450 वोल्ट जो कि आपको पड़ता है 2,800 रुपीज ओनली। ओवरऑल बिल देखेंगे तो हम खाली आपको 40,000 में देंगे। 40,000 मतलब आपको 1080p का एडिटिंग हो रहा है, मीन्स वीडियो एडिटिंग, तो भी बहुत अच्छा है। फ्यूचर में चाहिए तो आप प्रोसेसर स्वैप कर सकते हो, i3 के बदले i5 12 भी ले सकते हो। और ये पावर सप्लाई हमें अपग्रेड करना पड़ेगा वो टाइम पे? नहीं, अगर आप 1650 लेते हो 1650 प्लस i5 12 जनरेशन इनफ टू हैंडल है 450। अगर 550 लोगे तो 3050 3060 एज पर योर चॉइस आप ले सकते हो। पावर सप्लाई जितना ज्यादा रहेगा उतना अच्छा है फीचर। तो ये पूरा पीसी बिल्ड का हमें क्या कॉस्ट पड़ रहा है? 40,000 ऑल इंक्लूसिव टैक्सेस, 40,000 ऑल इंक्लूसिव टैक्सेस का दे रहा हूँ। शिपिंग चाहिए तो शिपिंग भी हो जाएगा, नो इशू। EMI चाहिए EMI भी हो जाएगा, मेरे यहाँ पे EMI भी एप्लीकेबल है। विद इन मुंबई साइड, तो आप कोई भी रहेगा तो आप आके विजिट कर सकते हो मेरे शॉप पे। ओके, एंड टॉकिंग अबाउट कैश ऑन डिलीवरी, अभी बहुत चल रहा है, आप कैश ऑन डिलीवरी ऑल ओवर मुंबई प्रोवाइड कर रहे हो? तो भी वेरी ऑनेस्ट, मैं कैश ऑन डिलीवरी करता हूँ, लेकिन विद इन मुंबई साइड में करता हूँ। अट मुंबई तो मैं इतना नहीं करता, लेकिन मुंबई साइड में जो भी होगा मैं COD करना जितना पॉसिबल मैं COD तो करता ही हूँ। आउट ऑफ इंडिया थोड़ा सा डाइसी हो जाता है, पर्सन को थोड़ा सा ओपन, इसके लिए मैं नहीं करता। ओके, तो थैंक यू सो मच सूरज भाई। गाइस, ये था कंप्लीट वीडियो रिगार्डिंग 40,000 रुपीज पीसी बिल्ड जिसमें हम लोग ने T600 यूज किया। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा रहेगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलता है आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर एंड ऑल योर विशेस कम टू बेस्ट, बाय बाय।